Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbish Rali Sadri wa Yasirli Amri wa Halul Uqdatam Min Lisani Yafqahu Qawli. Assalamu alaikum to all of you. Today we are going to have a topic that is national power and the elements of national power. As you all know that we have started the lectures of international relations, and in the previous video, in the previous lecture, we discussed the history of nation state and nation state system. And today we are going to cover national power and the elements of national power. Let's start. National power, one of the important topics of IR. Let me first of all clarify. There is no any particular proper definition given by any particular scholar of national power. There are different views of scholars, right? The famous American realist, the advocate of realism, Hans Morgenthau, said, he was the great American political scientist of 20th century. Morgenthau said, national power is psychological capability, psychological ability to control the minds of the others. Psychological impact or the power to control the minds of the others is called national powers. Besides, we have another American political scientist, Abraham Organsky. I think Organsky defined national power wonderfully. Organsky said that national power is the ability to influence the behavior of the others. It is what? It is the ability. It is your ability to influence the behavior of the others. Now, irrespective of your size of resources, if you are able to influence the others' behavior, now you are powerful. Suppose how there are two countries, it is A, it is B. A is smaller than B. In every term, in every aspect, in terms of military, in terms of economy, geography, population, resources, weapons, A is smaller than B, B is bigger. In terms of resources, population, military, weapons, yet A is able to influence the behavior of B. Therefore, A is powerful than B, A is more powerful than B, in fact. Don't say that I have possessed military capabilities, weapons, atom bomb, I have got resources like minerals, industries. There is, yes, indeed, there is role of your military, your weapons, your resources, like, your oil, coal and gas. But the biggest role for a country's power is made by your leadership. There is big role of leadership to make a country powerful. Because of leadership, a small country is going to impose its ideology upon the bigger countries. Simply, if you are able to impose your ideology upon someone else, now you are powerful. आप अपना नजरिया जाकर मुसल्लत करें किसी और के ऊपर जाकर, जो आपका जो एक एक नजरिया है, जाकर इसको आप इम्पोज करें किसी और के बिहेवियर के ऊपर और वो आपको मान जाए, तो आप पावरफुल बन गए हैं, ठीक है न? तो लीडरशिप का बड़ा किरदार दुनिया के अंदर है. जरा भी आप गौर करें वो कैसे. हमारे पास पाकिस्तान, आजकल क्या हो रहा है, व्हेन द मिनिस्टर्स आर द क्राउन प्रिंस फ्रॉम सऊदी अरेबिया और फ्रॉम द यूएई, व्हेन दे विजिट टू पाकिस्तान, द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर of the only nuclear power in the Muslim world, is going to drive the cars of the so-called ministers of the UAE in Saudi Arabia. But in 1970s,
When 1974, Pakistan led OIL summit in Lahore, Pakistan was declared as the leader of the Muslim countries. Why? Because of your leadership. Hamare paas aajkal, you know, Pakistan today is a nuclear power country possessing missiles like Shaheen, Ghori, Ghazni, you know, Al Nasser. We are having JL-17 Thunders. Yet not Pakistan, but Turkey leads the Muslim Ummah. Why? Because of Turkey's leadership there. तो हाँ मैं मानता हूँ बड़ा किरदार है आपके ज्योग्राफी का, रिसोर्सेज का, इंडस्ट्रीज का, एजुकेशन का, पॉपुलेशन का, मिलिट्री का भी, वेपन्स का भी, लेकिन द लीडिंग रोल इज प्लेड बाय योर लीडरशिप. बिकॉज ऑफ लीडरशिप अ स्मॉल कंट्री इज गोइंग टू कंट्रोल द बिहेवियर ऑफ द बिगर कंट्रीज. ठीक है, जो जो बिल्कुल सही कहा है किसने, ऑर्गन्स के नहीं है. आगे चलेंगे अभी हम जो कि एलिमेंट्स हैं, विच आर द फैक्टर्स, जो फैक्टर्स हैं, कुछ एलिमेंट्स हैं जो कि आपको पावरफुल बनाने में उनका बड़ा किरदार है, तो उनको अभी हम पढ़ेंगे यहां पर. देर आर एलिमेंट्स, वी आर सो कॉल देम द फैक्टर्स. Of national power. कौन से वो एलिमेंट्स हैं जो आपके लिए लाजमी है आपको पावरफुल करने के लिए. ठीक है, नाउ व्हाट आर दीज, जो भी आपकी मर्जी है, वेदर यू आर गोइंग टू डिवाइड देम इनटू टेंजिबल इनटेंजिबल और नॉट, आप एक पूरा लिस्ट बनाएं और सारे वहां पर लिखें आपकी मर्जी है, या उनको आप यू नो डिवाइड करें दो पार्ट्स में, इंटेंजिबल और इंटेंजिबल, as you want. Let's have intangible elements first of all. But again I say there is no hard fast rule that we must write down them into tangible or intangible. Number one, geography. Number two, healthy population. Number three, science and technology. Number four, industrial development. Number five, resources or natural resources. Number six, your military capabilities. अब ये काफी नहीं है सिर्फ. Number two is your intangible. एलिमेंट्स, मेरे ख्याल में इंटेंजिबल एलिमेंट्स आर यू नो मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर. लीडरशिप इसका सबसे ज्यादा, देयर इज बिग रोल ऑफ लीडरशिप टू मेक अ कंट्री पावरफुल. नंबर टू, डिप्लोमेसी. Number three, bureaucracy. Listen now. There is big role of these three intangible elements as compared to these all. In fact, they are also important. But the bigger role is played by these three, particularly leadership. Leadership, wah. Kya ye ek element hai leadership? Bada kirdaar hai iska. पहले आइए इनको हम पढ़ेंगे. जियोग्राफी, इसमें क्या है हमारे पास, तीन चार चीजें हैं. लोकेशन, साइज, योर क्लाइमेट, टोपोग्राफी. लोकेशन का नेवल बेसिस जहां पर हैं, पहले क्या हमारे पास होता था, आजकल हमारे पास दुनिया में आ गए हैं एयर फोर्सेस. व्हेन देयर वाज नो कॉन्सेप्ट ऑफ एयर फोर्स इन 18th और 17th सेंचुरी, देयर वाज बिग रोल ऑफ योर नेवी. ठीक है, तो जिसके पास नेवी था दैट कंट्री वाज यू नो
कंसिडर्ड एज अ पावरफुल कंट्री देन. उसके अलावा आपके पास क्या है? लोकेशन मैंने कहा, ठीक है ना, उसके बारे में. पाकिस्तान के ईस्ट में इंडिया है, देर इज इंडिया. टू द ईस्ट ऑफ पाकिस्तान, टू द नॉर्थ वेस्ट देर इज अफगानिस्तान. एंड पाकिस्तान ऑलवेज फील्स इनसिक्योर फ्रॉम अफगानिस्तान एंड इंडिया. तो बड़ा किरदार है आपके नेबरिंग कंट्रीज का आपके ऊपर, वेदर यू वॉन्ट टू बिकम अ वेलफेयर स्टेट और अ सिक्योरिटी स्टेट. यू नो द यूएसए इज हैविंग नो थ्रेट फ्रॉम इट्स नेबर्स. ओनली टू कंट्रीज आर द यूएसए नेबर्स. To the south, there's Mexico. To its north, there's Canada. To the west, Pacific Ocean. To the east, Atlantic Ocean. If there had been more neighboring countries with the USA, they would have created trouble for the USA then. So, बराल बड़ा कदर आपके neighboring country का आपके बारे में भी. Number two, size. Small countries, they will never become powerful country in the world. जरा सोचिए, हमारे पास एशिया में सिंगापुर मालदीव्स, सिंगापुर मालदीव्स देवर नेवर इन द हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन बींग देवर नेवर नेवर देवर दे विल नेवर बी द पावरफुल कंट्रीज इन द वर्ल्ड. क्योंकि वो बिल्कुल छोटे से कंट्री हैं, क्या पावरफुल बनेंगे वो? उनकी पॉपुलेशन बिल्कुल कम है, वो बिल्कुल स्मॉल कंट्री हैं. इन यूरोपियन कंट्रीज, मोनाको, सन मेरिनो, एंडोरा, एंडोरा, मोनाको, सन मेरिनो, दे आर क्वाइट स्मॉल कंट्रीज. इन कैरेबियन, हेटी, डोमिनिकन रिपब्लिक, डोमिनिका, या ये बहामास, ग्रेनाडा, ये स्मॉल स्मॉल कंट्री हैं. दे विल नेवर बिकम पावरफुल कंट्रीज बिकॉज दे आर टू स्मॉल. तो बड़ा किरदार है आपके साइज का भी. बड़ा सा साइज हो, वहां आपका एग्रीकल्चर हो, इंडस्ट्रीज हो, वहां आपके जो है वो मिलिट्री ऑपरेशंस अगर वहां पर हो, सो देयर मस्ट बी अ बिगर साइज ऑफ अ कंट्री टू बिकम पावरफुल. उसके अलावा आपका जो क्लाइमेट है, सिंपली वन ऑफ द रीजंस दैट द सोवियत यूनियन वॉज डिफीटेड इन 1980s इन अफगानिस्तान इज द हॉट क्लाइमेट ऑफ अफगानिस्तान. वो जो सोवियत के सोल्जर थे, वहाँ है ठंड ज़्यादा और यहाँ गर्मी. तो बड़ा किरदार है आपका जो है ना एक टेम्परेचर उसका भी. उसके अलावा आपका टोपोग्राफी वगैरह, जो जो, जो सिंपली अगर मैं बात करूँ, जो आपके फिजिकल फीचर्स हैं, माउंटेन, डेजर्ट्स, रिवर्स. पाकिस्तान के पास, हमारे पास रिवर्स भी माशाल्लाह हमारे पास पाकिस्तान के अंदर हैं. वी हैव गॉट यू नो प्लान्स फॉर एग्रीकल्चर इन पाकिस्तान. आवर नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेन्स द हिमालयाज, कराकरम, हिंदू कश, they also in the ancient age, they in the old age, they also proved as a defense for Pakistan. Jo European se aaye the kuch ya Mongols jo hamare paas aa rahe the bar bar hamla karne ke liye, unke liye to ye hamare defense bhi the. To bada kirdaar hai aapki geography ka. Number two is your healthy population. Healthy means a population must be well educated. They you know, you should have doctors, engineers, scientists, professors, rather than illiteracy, poverty, child labor. Just country mein child labor hai, poverty, illiteracy, and that population becomes your liability, burden, not your asset. But if the people are educated, they are scientists, doctors, engineers, we call it a healthy population then. नंबर थ्री, साइंस एंड टेक्नोलॉजी. इसका तो बड़ा किरदार है आपके मिलिट्री के अंदर. आजकल बर्तानिया, यू नो द यूके, फ्रांस, जर्मनी, यूएसए, जापान, रशिया, चाइना, वाई दे आर पावरफुल बिकॉज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजीज. ये लाजमी है. और हमने क्या किया फवाद चौधरी को यार, राइट पर्सन मस्ट बी प्लेस्ड इन इन अ राइट प्लेस. राइट पर्सन इन अ राइट प्लेस leads to success then. हमारे पास या तो बंदा सही होता है या तो उसका जगह गलत होता है. अगर जगह सही है तो वहाँ बंदा है गलत, तो उल्टा कानून है पाकिस्तान के अंदर. नंबर फोर, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट. बड़ा इसका किरदार है, इंडस्ट्री डेवलप लाजमी आप करें. हमारे पास क्या है, कराची, इधर यू नो कराची, लाहौर, फैसलाबाद, समहाउ कुछ ना कुछ बेहतर है. और क्या है, लारकाना में, हैदराबाद में, कश्मोर, कंदकोट, घोटकी में, सखर में, क्या है इसके अंदर, डेरा गाजी खान, मुल्तान, बावलपुर में, क्या है, कुछ भी नहीं है. सवात, मालाकंद, क्या है, कुछ नहीं है. जयाब, यहाँ पर पूरा कोयटा, खुशदार, तबाह बर्बाद है. तो इंडस्ट्री को आप लाजमी डेवलप करें. हमारे पास सिर्फ एग्रीकल्चर, और वो भी जो 50 साल हमने पुराने मशीनरी यूज़ किया था, हम वही यूज़ करें आजकल. दुनिया पता नहीं कहाँ से कहाँ निकल गया, हम आज तक वही मेरे दादा ने, अब्बू ने यूज़ किए थे, अभी मैं वो यूज़ कर रहा हूँ अभी भी. बहरहाल
Number five, natural resources, gas, coal, oil, minerals, agriculture. Why the Gulf countries, particularly Iran, Saudi Arabia, UAE, they have got influence because of their natural resources somehow. Sixth one is your military capabilities. आपकी जो military है, दो चीजें हैं, soldiers plus they must be equipped with modern weapons, guns, fighter jets. सिर्फ military कुछ भी नहीं है. Only military is nothing. Yes, it is something. But only because of military, a country does not become a powerful country. Unless until it has got a true leadership. बड़ा किरदार है दुनिया में लीडरशिप का. मैंने पहले भी कहा आपको कि 1970s में पाकिस्तान वाज लीडिंग द मुस्लिम कंट्रीज. दो पाकिस्तान डिड नॉट पजेस एट दैट टाइम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, मिसाइल्स, जेव थंडर्स वगैरह वगैरह. आज हमारे पास वो सब कुछ हैं, लेकिन हम फिर भी काबिल नहीं हैं मुस्लिम दुनिया को लीड करने के लिए. और टर्की, दो इट्स नॉट अ न्यूक्लियर पावर कंट्री, इट्स लीडिंग मुस्लिम कंट्रीज. यू नो, लीडरशिप का बड़ा किरदार है. मलेशिया फ्रॉम थर्ड वर्ल्ड टू फर्स्ट वर्ल्ड, 1982 में आया वहां, महातिर महमूद आया वहां मलेशिया में. 2002-03 तक पता नहीं मलेशिया को कहां से कहां उठाकर उसने खड़ा कर दिया. होगो शावेज इन वेनेजुएला 1997-98 में आया, 2012-13 तक. वाह, क्या हो गया. ली क्यानियेव, द पर्सन lifted Singapore from third world and placed it as the first world. Then to bada kirdaar hai aapki leadership ka. Alexander the Great, maine kaha ki when he went to Egypt to conquer Egypt, one of his soldiers asked him ki sir, every Egyptian is like Alexander the Great. He said yes, in fact every Egyptian is like me, but listen, their leader is like a sheep or goat. He said, I am not afraid of an army of lions and tigers led by a sheep or goat, but I am afraid of an army of goats led by a lion or tiger. तो बड़ा किरदार है आपके लीडर का, लीडरशिप का बड़ा किरदार. मैंने कहा ये चीजें भी किरदार प्ले करते हैं, ज्योग्राफी, साइंस, रिसोर्सेज, टेक्नोलॉजी, इंडस्ट्री, मिलिट्री का बड़ा किरदार है. लेकिन ये बिल्कुल यूजलेस है तब तक जब तक आपके पास लीडरशिप नहीं है. तो बड़ा किरदार है आपके लीडरशिप का टू मेक अ कंट्री पावरफुल, टू हैव इन्फ्लुएंस अपॉन द अदर कंट्रीज. नंबर टू, डिप्लोमेसी. डिप्लोमेसी हम याद करते हैं कि भाई कश्मीर के लिए पाकिस्तान 1960s में व्हेन भुट्टो वेंट टू द सिक्योरिटी काउंसिल, वंडरफुली ही फॉर द केस ऑफ कश्मीर देयर, बट टुडे वी हैव कंप्लीटली फेल्ड टू फाइट, you know, against India diplomatically, because we have failed in diplomacy, particularly when India removed Article 370 and 35A last year and occupied Kashmir completely. What did we do? We did nothing. So India has surpassed Pakistan in diplomacy. We have done nothing. Number three, your bureaucracy. Why Japan came out from the miseries of the Second World War? In 1960s, Japan became world's second biggest economy out of the USA. Why? Man, one of the reasons was its vibrant bureaucracy. हमारे पास क्या है? हम सुनते हैं भाई, when the result of CS is announced every year, what we listen, what we hear, we, you know, see that, wow, he is a son of a farmer. She is a daughter of a primary teacher. बहुत सुनते हैं ये बच्चा है, ये बेटा है, ये बेटी है primary teacher का, एक हारी का, farmer का. What happens after 3 or 4 years? चार साल के बाद उसके घर में पराडोस, क्रूजर्स, buildings, bungalows होते हैं, defense में, बड़ा town में. No accountability, कोई नहीं पूछता. हाँ, मानते हैं कि हमारे पास MNA, MPS भी corrupt हैं. जितना पाकिस्तान को तबाह किया है ब्यूरोक्रेसी ने, इन लोगों ने जुल्म किया. हम क्यों भाई, हमारे पास ASP, SSPs, DIGs, AC, DCs हैं, क्या करते हैं वो? हमारे पास क्यों जुल्म है? हर कोई सफाई नहीं है, कोई तालीम का निजाम नहीं है, बस बैठे रहते हैं. तो इनका जो जुल्म किया पाकिस्तान को, जो तबाह किया, वो उन्होंने तबाह किया. ये हमारे पास ब्यूरोक्रेसी, ये नाम नहाज. बहरहाल,
बड़ा किरदार है, मैंने कहा लीडरशिप का. दीज ऑल थिंग्स इन लिसन नाउ, पाकिस्तान इज हैविंग ज्योग्राफिकली ऑल थिंग्स. वी आर हैविंग ज्योग्राफिकल फाइन एंड फेयर लोकेशन. इन फैक्ट आई वुड से वी आर हैविंग इंडियन ओशन टू द ईस्ट. वी आर हैविंग ऑल्सो रिसोर्सेज इन पाकिस्तान, राइट? कोल, गैस, ऑयल, एग्रीकल्चर. वी आर हैविंग अ वाइब्रेंट एंड बोल्ड मिलिट्री कैपेबिलिटीज, JF-17 थंडर, शाहीन, गोरी, अल नसर, गजनी मिसाइल्स, न्यूक्लियर पावर भी हैं हम. फिर भी हम गरीब, हम पावरफुल नहीं हैं, हम डरते हैं किसी से. हमारा वजीर आजम ड्राइविंग करता है. किसका ड्राइवर बनता है वो? एक स्मॉल कंट्री UAE के किसी भी एक वजीर का. क्योंकि आपके पास लीडरशिप नहीं है. ये सारे चीज़ें तब काम आएंगे, तब इनका असर होगा, जब आपके पास ये होगा, लीडरशिप होगा आपके पास. ठीक है ना? तो आज हमारा टॉपिक यही है, और कल मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.